नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है साहिल। स्वागत है आपका हमारे मैकेनिकल यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज हम आपको वॉशिंग मशीन के बारे में बताएंगे। दोस्तों इसका जो टाइमर है उसमें से आवाज़ आ रही है दोस्तों, ठीक है, तो इसको ठीक करेंगे। दोस्तों हम लास्ट तक वीडियो को देखिए, वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें। दोस्तों वॉशिंग मशीन हमारी सही चल रही है एक से, ठीक है, लेकिन जो इसमें से आवाज़ आ रही है दोस्तों टाइमर में से, ठीक है, इस प्रकार की आवाज़ आ रही है कि इसके अंदर कोई तार लूज है, क्रैक है दोस्तों, ठीक है। तो वॉशिंग मशीन का जो टाइमर है उसको खोलेंगे दोस्तों, उसको रिपेयर करेंगे, ठीक है दोस्तों। ये हमारी एलजी कंपनी की वॉशिंग मशीन है, ठीक है दोस्तों। तो जो उसका टाइमर है वो टाइमर तो ठीक नहीं हो सकता दोस्तों, ठीक है, क्योंकि ये पूरा खोलना पड़ेगा दोस्तों। तो जब जाके इसके अंदर रिपेयर करेंगे दोस्तों, लेकिन अब हम इसको चेंज ही करेंगे सीधा। चेंज कैसे करें दोस्तों, उसके लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ जाकर वीडियो देख सकते हैं दोस्तों। 6 तारों वाला ये टाइमर है एलजी कंपनी का, ठीक है दोस्तों। वीडियो को लाइक कमेंट शेयर जरूर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें दोस्तों। ये डबल टाइमर है, ठीक है दोस्तों। तो इसकी 6 तारें हैं, फेस न्यूट्रल है, 2 सेल की तारें हैं और ब्रजर की 2